नीम करौली बाबा किस शक्तिशाली मंत्र का जाप स्वयं किया करते थे और साथ ही अपने भक्तों से भी उस शक्तिशाली मंत्र का जाप करने को कहते थे। आइए सुनते हैं नीम करौली बाबा की अपनी ही स्वयं की आवाज में वह मंत्र। राम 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 श्री राम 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 श्री राम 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 श्री राम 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 श्री राम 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 श्री राम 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 श्री राम राम। महाराज जी ने इसी शक्तिशाली मंत्र का नित्य प्रति जाप करके स्वयं हनुमान जी को प्रसन्न किया और हनुमान जी की भक्ति प्राप्त की। यहाँ तक कि लोग उन्हें हनुमान जी ही कहते हैं। नीम करौली बाबा ने सदैव अपने भक्तों से सिर्फ इसी मंत्र का जाप करने को कहा। जय नीम